प्लीज़ आप ऐसा कुछ भी घर पर करने की कोशिश ना करें, ये खतरनाक भी हो सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दे और घंटे बटन को दबाना ना भूले, ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर सके, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें।